हेलो हाय नमस्ते आसतु देखा आज 3 प्रकार बेलपणा। बेलटी को भांगी आर मझिर अंश को बाहर करदबा। बेलरे विटामिन सी, कैल्शियम, आयरन, पोटासियम, प्रोटीन, फॉस्फोरस प्रचुर मात्रा भरपूर। कैल्शियम बेलर अधा मु नहीं जूस करने आउ अधा ताकू खरारे सुखे पाउडर करवा। पानी दे भल भाव मंथी तार खदा अंश बा मंजी को बाहर करदबा। यही बेल जूस रात्रे केबे पीबे नहीं। किडनी समस्या थिले, स्टोन थिले यह को पी पारिबे नहीं। जार थायराइड थाए आ गर्भवती महिला जे कौन से ऑपरेशन पूर्वरु बा ऑपरेशन पर यह को पीबे नहीं। आमे फल छणा माध्यम रे यार रस को बाहर कर देबा। एक खदांश पाटे लगिले पाटी को भल टेस्ट लागेनी। यह को भल भाव छाणी बाहर करबा। डायबिटीज पेशेंट कम परिमाण रे यह को पी पारिबे। एबे बेलरू आमे रस बाहर करदेले। एथिरे फ्रिज पानी व्यवहार करिबा। अदा रस आधा चामच, लेंबू रस आधा चामच, कला लुण अल्प टिके दबा। गोलमर्च गुंड अल्प टिके। एबे हमर प्रस्तुत हो गला डायबिटीज मन पाई बेल पणा। एबे आमे प्रस्तुत करिबा चीनी पणा। एथिरे कदली, छेना, नड़िया कोरा, चीनी निजर टेस्ट अनुसार नेबे। चीनी जगार गुड़, नबात, मिश्री, महू आपण इच्छा अनुसार दे पारिबे। यह को भल भाव मिसई दबा। कदली, छेना, नड़िया कोर, चीनी को भल मिसई दे आमे बेल पणा रे दबा। एबे आमर चीनी बेल पणा रेडी। नड़िया कोर दे सजेबा। आमे आइसक्रीम जमेबा। पिला माने बेल पणा को पसंद करंतेनी, से माने आइसक्रीम खाइबे। 10 रु 12 घंटा फ्रिज रे रखी दबा। 2 प्रकार बेल पणा एबे रेडी आमर।
मुंड बिंधा बा डायरिया होइथिले गैस्ट्रिक समस्या थिले बेलपणा को टिके लुण देई खाली बेलपणा पी पारिबे। 10-12 घंटा पर एबे देखंतु आइसक्रीम बढ़िया जमी जाइछि। आइसक्रीम रेडी। कड़ाई गरम होला परे सेतिरे गुआ घिओ 2 चामच देई बेल जूस 1 ग्लास को मु देली। जेहेतु मु जाम प्रस्तुत करी आपण जदि कैंडी प्रस्तुत करेंगे से आररूट 2 बा 3 चामच दे पारिबे। चीनी आधा ग्लास, चीनी जगह आपण गुड़ नहीं पारिबे। चीनी भल भाव मिसला परे एथिरे अधा लेंबू रस को देबे। वीडियोटी भल लगे लाइक शेयर आ चैनल नुआ थिले सब्सक्राइब करंतु। पाखे थिबा बेल को क्लिक करंतु। ऑल ऑप्शन प्रेस करंतु। एबे देखंतु गोटे गिनारे बाहर करी सेथिरे अल्प टिके से मिश्रण को पकेबा। जदि निगिड़ी आसुनी तेबे जानिबा यह जमिबो। गोटे थाली बा ट्रे रे घिओ लगेई एही मिश्रण को ढालिबा। जेहेतु मु जाम करछि एटा फ्रिज रे रखिबी। ठंडा हला परे काच जार रे रखिबी। वीडियो शेष पर्यंत देखिथिबारु आपण मानकु धन्यवाद।